साथियों, आप बेल्जियन का कप सिरप देख सकते हैं, जो नया वाला कप सिरप आया है सेल्फ की मैन्युफैक्चरिंग का। ठीक है, क्योंकि बेल्जियन कंपनी आपको पता है कि सेल्फ की मैन्युफैक्चरिंग हो गई है। दोस्तों, यह कप सिरप शुगर फ्री है, 100 ml में है। ठीक है, और अगर बात करें तो इसमें साफ साफ लिखा है नो एल्कोहल नो एडिक्टिव। ठीक है, शुगर फ्री। और आप देख सकते हैं कंपनी का नाम रेक्सजन आयुर्वेदिक इंडस्ट्री, ये सेल्फ की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है दोस्तों। और दोस्तों, इसमें मिलाया क्या क्या गया है, तो दोस्तों इसमें मिलाया गया है सोमलता, कंटकरी, मुलेठी, भृंगराज, तुलसी, बसाखा, अजवाइन, सौंफ, भृंगी, पीपली, सौंफ, गुल, पंसपा, कांकराग्नि, नहीं सॉरी, ककरा सिंगी, रक्षा, काली मिर्ची। तो दोस्तों, ये चीज़ें इसमें मिलाई गई हैं। आप पैकिंग देख सकते हैं, ज़बरदस्त पैकिंग है और बहुत शानदार दोस्तों रिजल्ट देखने को मिले हैं। ठीक है, मैं आपको ये दोस्तों पैकिंग है, देख सकते हैं, लाजवाब पैकिंग है। तो दोस्तों, कैसी लगी पैकिंग आप कमेंट में मुझे बताइए। ठीक है, और अगर आपको भी खांसी आ रही है तो आप दोस्तों एक बार लेके देखिए, आपकी ठीक हो जाएगी। थैंक यू दोस्तों।